औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज मैं आपको पाकिस्तान रेलवे में मुख्तलिफ़ किस्म की जॉब्स के बारे में बता रहा हूँ। इससे पहले अगर आपने एजुकेशन डॉक्टर फीस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियोज़ आपको बर वक्त मिल सकें। रेलवे में ये कैरियर अपॉर्चुनिटीज़ ऑन कॉन्ट्रैक्ट बेसिस, एस्टेब्लिशमेंट ऑफ बिजनेस डेवलपमेंट एंड HR सपोर्ट यूनिट। तो इसकी अप्लाई करने की लास्ट डेट जो है 4 मार्च 2023 है। ये मैं आपको दिखा देता हूँ नोटिफिकेशन। ये नोटिफिकेशन है जॉब से रिलेटेड और ये आप देख सकते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान रेलवेज़ हेडक्वार्टर लाहौर की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया है ये। और एप्लीकेशंस आर इनवाइटेड फॉर फिलिंग द फॉलोइंग पोस्ट इन द प्रोजेक्ट ऑफ एस्टेब्लिशमेंट ऑफ बिजनेस डेवलपमेंट एंड HR सपोर्ट यूनिट पाकिस्तान रेलवेज़। ऑल पोजीशंस आर लाहौर बेस्ड, यानी लाहौर के लिए लाहौर में हैं। तो सबसे पहले HR एक्सपर्ट PPS 9, इसके बाद है HR एक्सपर्ट 2 PPS 9, इसके बाद लीगल एक्सपर्ट है PPS 9, डेप्टी कॉप्स इंस्पेक्शन PPS 9, फाइनेंशियल एनालिसिस एक्सपर्ट PPS 9 की। इसके बाद है रेल ट्रांसपोर्ट कोस्टिंग एक्सपर्ट PPS 9। इसके बाद है मैनेजर कस्टमर रिलेशंस PPS 9, मैनेजर ड्राई पोर्ट्स एंड टर्मिनल्स PPS 9, सीनियर सेफ्टी ऑफिसर PPS 8, असिस्टेंट सेफ्टी इंस्पेक्टर PPS 6, असिस्टेंट PPS 6। और इसके बाद है कंप्यूटर ऑपरेटर PPS 4, जूनियर क्लर्क PPS 3, नैब का साथ PPS 1। तो ये जॉब्स हैं और इनमें जो एजुकेशन है इसके हिसाब से है, पोजीशन के हिसाब से है, पोस्ट के हिसाब से है। ये आप देख सकते हैं कि MBA MS HR रिलेटेड एरिया मिनिमम 16 ईयर ऑफ एजुकेशन, ऑल डिग्री मस्ट बी रिकॉग्नाइज्ड बाय HEC। और एज लिमिट इनके लिए 45 साल है। और लास्ट पे जो नायब कासद और वो मैंने आपको बताई है उनके लिए जो एज लिमिट है 35 साल और 30 साल की है, 28 साल है। और इस तरह से इसकी अप्लाई करने की ये पूरा नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी। जॉब से रिलेटेड और वीडियोस हासिल करने के लिए एजुकेशन डॉक्टर हफीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें ताकि आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। थैंक यू फॉर वाचिंग। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।